अगर ये अजीब बर्ड आपको दिख जाए तो उसके पास मत जाना, क्योंकि ये इतना खतरनाक होता है कि आपको कुछ ही देर में हिप्नोटाइज करके मार देगा। इसका नाम ओपियन बर्ड है, जो ज्यादातर ठंडी जगहों पर रहते हैं और ये हम इंसानों की तरह ही दिखते हैं, लेकिन इनकी रियलिटी आपको हैरान कर देगी, क्योंकि इनके पास मारने के लिए कोई तरीका नहीं है। बट इनके पास इतनी पावर होती है कि अगर आप इसके पास जाएंगे तो आप खुद ब खुद हिप्नोटाइज होकर नीचे गिर जाएंगे और बाद में ये आपको नोच कर खा लेगा, जो कि ये वर्ड रियल में एग्जिस्ट करता है। चाहे तो आप गूगल करके देख सकते हैं। और अगर आप ऐसी चीज़ें जानने में दिलचस्पी रखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।